کہ جو کچھ بھی کوئی بچی ہمارے پاس آتی ہے اینڈ وی ڈو سم تھنگ آن ہر فیس اور آن ہر ہیئر اور نیلز, اس کو ہم بتاتے جائیں ساری چیزیں کہ آپ جو ہے یہ کریں گی تو زیادہ اچھا لگے گا, پلیز یہ مت کریں, یہ آپ کو اچھا نہیں لگ رہا. جس جو بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ ایسے فیشن ہوتے ہیں جو ہر ایک کو سوٹ نہیں کرتے, بالکل, تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیا نہیں کرنا. اور اگر فیشن میں کچھ بھی چیز ہو لیکن وہ آپ کو سوٹ نہیں کر رہی ہے تو یو مائٹ ایز ویل ناٹ ڈو اٹ. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اچھا آج ہمارے آپ دیکھیں اسٹیشن لگے ہوئے ہیں مختلف, اور اس میں اگر ہم سیدھے ہاتھ سے شروع کریں تو سب سے پہلے ہمارے پاس آئی بروز ہیں. سو آپ کا آج مسرت آپ بتائیں گی کہ اس کو کیسے شیپ کرنا ہے, کیسے اس سے اپنی آنکھ کو انہانس کرنا ہے, کیسے اس سے آپ اپنی خوبصورتی میں اضافہ کر سکتے ہیں. اور یہ بالوں کا ڈپارٹمنٹ ہے مسرت جی, یہ بالوں کے حوالے سے ہے. ٹھیک ہے, اور جب آئی بروز کی بات کریں تو ہم آئی لائنر کی بھی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ٹھیک ہے نا, آئی بروز آئی لائنر جو ہے وہ کتنا کیسے لگیں گے کر سکتے اور کیسے آپ اسے سیکھ سکتے ہیں اور پریکٹس کر سکتے ہیں. اچھا یہاں پہ کس چیز کی بات ہے؟ یہاں پہ جنرل میک اپ کی بات ہے, لیکن ہم لے کے ایک برائڈ بھی بنائیں گے. اچھا, کیونکہ برائڈس کا بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ مطلب ان کو وہ جو ایسی کچھ بیٹھ جاتی ہے نا یوں کر کے, ہاں اب آپ جو بھی کر دیں تو وہ نہیں ہونا چاہیے. شی شوڈ ہیو ہر سے آلسو, اٹس ہر ڈے. بالکل. اور پھر یہ ہمارا لپس کا سیگمنٹ ہے. ٹھیک ہے, لپس کی مختلف شیپس کیا ہوں گی اور لپس کو مختلف, یہ جو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پہ یہ فیس کانٹورنگ کا ہے. ہاں یہ فیس, یہاں پہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ اپنے چہرے کی کوئی بھی ساخت آپ کی, اس کو جو آپ ماڈلس کی یا ایکٹرس کی ٹی وی پہ لک دیکھتے ہیں وہ کیسے ڈیزائن کی جاتی ہے اور کیسے اس کے لیے کیا کہاں کہاں آپ کو برش سے کیسے اسٹروک کرنا ہے. یہاں پہ لپس کے بارے میں ہم جانیں گے, کچھ تذکرہ جیولری کا بھی ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ باتیں جو ہیں وہ فٹنس کے حوالے سے بھی ہوں گی, اور یہ سب چیزیں جو ہے ہمارے ایکسپرٹس آ کے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. لیکن پہلے میں لے رہی ہوں بریک, اور اس کے بعد پھر آپ سے ملاقات. گلاب, اور آپ دیکھ رہے ہیں آج ہمارے سیٹ پہ آئیے, آج ہم نے آپ کو بھی میک اپ کرنا ہے, وہی ہلا گلا ہے اس وقت جو آپ کسی بھی سیلون میں چلے جائیں تو ہوتا ہے. سو ہم سب سے پہلے مسٹر تاپا سے پوچھیں گے. مسٹر تاپا, آنکھیں جو ہیں اس کے بارے میں سب سے زیادہ شاعری کی گئی, سب سے زیادہ جو تذکرے ہیں خوبصورتی کے وہ آنکھوں اور نگاہوں کے ہیں, تو کیا نگاہوں کو ہم اپنی آنکھوں کو کیسے اتنا خوبصورت بنائیں کہ دیکھنے والا بس دیکھتا رہ جائے؟ ایکچولی ہوتا یہ کہ خالی آنکھوں کے پر میک اپ لگا دینے سے خوبصورتی نہیں آتی ہے. آپ جو ہے بہت سی چیزیں ہیں جو کہ اب مارکیٹ میں اویلیبل بھی ہیں, لائک یو نو یو پٹ کلیئر ڈراپس تاکہ آنکھوں میں گلیز آئے. آپ بچیاں جو ہیں وہ کلیئر ڈراپس ہر جگہ سے مل جائیں گے؟ جی بالکل مل جائیں گے, اور آپ آئی بلکہ آئی واش ملتے ہیں تاکہ آنکھیں جو ہیں وہ آپ صاف کر کے چمکدار ہو. جی جم جھم کرتی ہوئی ہے نا, اور اس کے بعد پھر آپ بچیاں لینسز لگاتی ہیں. اچھا اب میں لینسز کے لیے تھوڑا سا بچوں کو یہ ایڈوائز دینا چاہتی ہوں کہ اف یو ہیو اے ڈارک کمپلیکشن اینڈ یو اف یو اپلائی ڈارک بلو کلر کا یا اس طرح کے لینسز جو کہ آپ سے آپ کو بیلنس نہیں کرتے تو وہ بھی خوبصورت نہیں لگیں گے. بالکل ٹھیک, تو گو فار سافٹر آئی لینسز, گو فار ہیزل کلر کے لینسز. لیکن ہم جا کے وہاں لینس ٹرائی کرتے ہیں تو ایک ہی ٹیسٹر ہوتا ہے جو کہ سب کی آنکھوں پہ لگ رہا ہوتا ہے, وہ ہم نہیں لگائیں تو ویری انسیف. ہاں تو کیسے ٹرائی کریں؟ سب سے بیسٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ جو اس کا سولوشن ہوتا ہے آپ اس سے اس کو کئی دفعہ واش کریں, دھوئیں, پھر لگائیں. ٹھیک ہے, کیونکہ اگر آپ نے انہوں نے کہا جی آپ لگائیں لائیے میں آپ کے لگا دیتا ہوں یا لگا دیتی ہوں, تو اس میں ہوتا یہ گا کہ آپ انفیکشن کیری کر سکتے ہیں. بہت سی دفعہ آپ کے بالکل چھوٹے چھوٹے سے لیشز کے ساتھ دانے نکل آتے ہیں, اینڈ دیٹس بیکاز یو آر ناٹ یوزنگ ٹولز وچ آر سٹرلائزڈ. تو ان تمام چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. بالکل ٹھیک. اور آنکھوں کا جو ادھر آپ آئیں گے ممبر, جیسے ہم پیچھے بھی دیکھ رہے ہیں کہ ڈفرنٹ آئی کے شیپس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اٹ از ناٹ ریکوائرڈ, ضرورت نہیں ہے, کیونکہ آپ کیوں لائنز بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے نا, سو لیٹ اٹ بی اے فریش لک جو کہ نو میک اپ لک ہو سکتا ہے, اٹ کڈ بی اے میک اپ لک جس کے اندر آپ ہر چیز انہینس کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, سافٹر کلرز کے ساتھ لے سکتے ہیں. سو کمنگ بیک ٹو, سوری اپنی کیا نام بتایا تھا, سائما, کہ سائما کے اگر ہم فیس شیپ کو دیکھتے ہیں تو سائما جو ہے یہاں پہ ڈبل چین ہے تھوڑی سی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یہ ماشاء اللہ کافی ہیلدی ہے. تو یہ ہم نے صرف اگر ہم یہاں پر ان کے کانٹورز جو ہیں ان کو برابر کریں تو ہمیں یہ
कम करना है, ये कम करना है जी. इन्होंने अपनी छोटी सी नाक को और छोटा करने की कोशिश की, विच इज फाइन. हम यहाँ पे इसको करेंगे, आईब्रोज इनके ठीक करेंगे. लिप का शेप इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि हम बाद में डिस्कस करेंगे. और इनकी आईब्रोज वगैरह जो है फिजा, ये आप जरा इनकी कॉन्टोरिंग के कॉन्टोरिंग हमें फौरन बताएं ताकि हम देख करें कि हमारी जो स्टेज है कॉन्टोरिंग की उसको हमने कैसे करना है. देखिए मैं आपको सिर्फ ये बताती हूँ कि ये फिर अगेन फॉर द हम ये इस कैमरे से ले रहे हैं जी बिल्कुल ठीक है. सो ये सिर्फ मैं आपको एक लाइन बता रही हूँ ठीक है. ये लाइन डाली आपने, ये लाइन डाली ठीक है. ठीक है, अब इन दो लाइनों के दरमियान में आप ये देख रहे हैं कि यहाँ पर एक व्हाइट स्किन का हिस्सा है ठीक है. सो आपने आप व्हाइट पाउडर जो है दिखाइएगा जरा, और बेस ठीक है आप उसको आराम से लगा सकते हैं ठीक. सो हमने व्हाइट पाउडर लिया जी, व्हाइट पाउडर, व्हाइट बेस. मैं सिर्फ ये वो लाइनें दिखाना चाह रही हूँ जो कि आपको एनहांस करेंगे. लाइंस आप ऐसे ही रहेंगे? नहीं नहीं, अच्छा अभी तो काम शुरू हुआ है. अच्छा अभी तो पार्टी शुरू हुई है. पार्टी शुरू हुई है ओके. अच्छा अब नॉर्मली लोग क्या गलती करते हैं, इन्होंने ऐसी लाइनें डाल दी ठीक है और ऐसे छोड़ और ऐसे छोड़ देते हैं. बेसिकली कॉन्टोरिंग का मतलब ये होता है कि ये जो लाइंस हैं ये ब्लेंड हो के, अच्छा ब्लेंड इसको नीचे की तरफ, इन इस लाइन को नीचे इसलिए ले रहे हैं कि इनका ये हिस्सा है ना ठीक है, तो इसको हम नीचे लेकर जाएंगे. Right, तो हम इसको नीचे लेके जाएंगे. अच्छा आप जब खुद कर रहे होते हैं तो आप प्लीज अपनी चिन को नीचे करके देखें ठीक है, कि यहाँ से आपके ये हिस्से, ये जो फोल्ड्स हैं वो कितने नजर आ रहे हैं ठीक. उन फोल्ड्स को डार्क करना है ठीक है. नॉर्मली यहाँ पर डार्क करने के कोई तुक नहीं बनता, यानी कि हमें ऐसे करके नहीं करना है कॉन्टोर, हमें ऐसे करके करना है ताकि आपको ये सारा हिस्सा जो है, अब ये आपने इसको ब्लेंड करना शुरू कर दिया. अच्छा डे टाइम में अगर हम जा रहे हैं तो बाज़ुकात ये कंटूर जितना मर्जी आप लाइट और नेचुरल करें विजिबल हो रहा होता है, अच्छा नहीं लगता. उस सूरत में आप ना करें ठीक. एंड यू कैन ओनली कंटूर इट विद अ डार्कर पाउडर ठीक है, रादर देन कि आप कंटूरिंग किट में से एक ब्राउन कलर निकाल लें और एक टेरिकोटा कलर लगा दें. अच्छा टेरिकोटा कलर जो है इसका भी लोगों को प्लीज मैंने ये कॉन्सेप्ट समझाना है कि आपका जो स्किन का शेड होता है ना उसके हिसाब से लगाते हैं. ऑरेंज लाइन जो है वो आपके स्किन को शेड्स नहीं दे सकती है, इट हैज टू बी अ ब्राउन कलर ठीक है. ठीक है, तो टेराकोटा के बजाय ब्राउन शेड, ब्राउन शेड ऊपर लेकर आइए ठीक है. अब जब हम यहाँ पे काम कर रहे हैं तो इसको हम ऊपर की तरफ लेके जा रहे हैं ठीक है. ठीक है, और इसको हमने नीचे की तरफ लेके गए. जब हम इसको ऊपर की तरफ लेके जा रहे हैं, आपने देखा होगा कि इन्होंने पहले से एक पिंक सा कलर लगाया हुआ था, तो हम इसको भी लाइट करेंगे. सो बेसिकली एक शेडो आ रहा है यहाँ पर खाली ठीक है, और एक शेडो आ रहा है यहाँ पे. बिल्कुल दिस इज अबाउट कॉन्टोरिंग, कि आपका शेडो आना चाहिए बिल्कुल ठीक है. और उसके बाद आप अपने जो नोज वगैरह है आप इनको पूरी फेस को कॉन्टोर करें, इनका मेकअप बदल के दिखाइए ठीक है. इसमें क्या क्या होगा? हाँ मतलब इनकी नोज कॉन्टोरिंग का भी टिप आप खड़ी खड़ी ही हूँ तो कि अगर नाक जो है वो थोड़ा सा हमें लग रहा है कुछ चौड़ा है. अच्छा नाक चौड़ी कर जब होती है तो नॉर्मली लोग क्या करते हैं कि यहाँ पे खूब ढेर सारा डार्क कलर लगा लेते हैं, जैसे इन्होंने नीचे के हिस्से में लगाया है. मैं समझती हूँ आप आईब्रोज के बिल्कुल ऊपर से सीधा लाइन लेकर आइए ठीक है, और उसके बाद इसको प्लीज ब्लेंड करें ठीक है. इसको ब्लेंड करने के बाद आपने थोड़ा सा व्हाइट अगेन द पाउडर उसके साथ, ये मैं MM के शेड्स उठा रही हूँ ठीक है, और आपने इसको सिर्फ इस नॉस्ट्रल के ऊपर जो है ना हल्का सा टच करना है. वजह इससे क्या होगा? इससे ये वाला हिस्सा आपका निकलेगा, उभरा होगा ठीक है, और ये सॉरी रिसीड होता है और ये वाला निकल कर आ रहा होता है, तो नोज का जो शेप है वो और खूबसूरत लगेगा. एंड देन ऑफकोर्स आप यहाँ पे लोग नॉर्मली क्या करते हैं कि जो ब्रिज होती है ऑफ द नोज, जिस हम इसको ब्रिज कहते हैं ठीक है, इसमें एक सफेद लाइन डाल देते हैं और वो भी हाइलाइटर की डाल देते हैं ठीक है, विच इज नॉट राइट, क्योंकि ऑलरेडी इस टी जोन एरिया पे आपका पसीना आएगा, आपकी स्किन जो है वो उसमें से जो एक्सक्रीट कर रही होती है ऑयल वो आएगी. सो प्लीज आपने इसको करके इसको ब्लेंड करिए, एंड देन ब्लेंड दिस अ लिटिल वाइटर. And then, of course, you blend the side of the nose. ठीक है, ठीक है. जितना आपकी blending होगी, उतना ही आपका makeup जो है, वो shape खूबसूरत आती है. बिल्कुल ठीक है. ये आपने line डाली.
ये आपने लाइन डाली, ये आपने लाइन डाली, ठीक है। आप अगर चिन को किसी के चिन प्रोट्रूड कर रहे होते हैं तो आपने चिन को प्रोट्रूड करने के लिए उस चीज को कट करें और नीचे की तरफ लेकर जाइए, ठीक है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अपनी जो शेडिंग है वो हमेशा नीचे लेकर जाइए, जहाँ पर आपका असल में जो फोल्ड है उसको आपने छुपाना है, ठीक है। ये लाइन आपकी आ गई, अच्छा अब आप फोर हेड के ऊपर भी आ जाते हैं। लोगों के नॉर्मली जैसे कुशादा जो पेशानी है वो खूबसूरत ही लगती है, लेकिन अगर आपने स्टाइल ही ऐसा बनाया हुआ कि ऊपर गया हुआ है बाल, तो अगर आपने इसको इस तरह शेप करके करना है, आप पता है इट्स जस्ट टू प्ले विद योर हेयर एंड प्ले विद योर स्टाइल एंड आप अपना शेप देखें। बहुत सी दफा आप अपना चेहरे का मोटापा जो है वो अपने बालों के साथ छुपा सकते हैं, ठीक है। अगर आपने यही बाल जो है वो ऐसे करके ले जाएंगे सारा का सारा, तो इनका सिर्फ मुंह ही मुंह नजर आ रहा है। लेकिन अगर हमने कट डाउन करना है कि इनके चीक्स जो है वो उनको पतला करना है, तो आपकी बालों का इस तरह से इफेक्ट आएगा, ठीक है। ठीक है, और फोर हेड की मैं आपको बात बता रही थी कि आपने ये वाला हिस्सा जो है इसको थोड़ा सा टच कर दे विद द ब्राउन कलर, ठीक है। ठीक है, क्योंकि ये कलर आपकी स्किन के साथ ब्लेंड इन होना चाहिए, थोड़ा सा पिंक वाला शेड दीजिएगा जी, ये जी। ठीक है, सो इसके लिए ब्राउन कलर हमने यूज करना है? नहीं, सिर्फ बेंगी ब्राउन किया है, जस्ट टच इट विद लिटिल कलर हेयर पिंक कलर के साथ। यही पिंक कलर आपने चीक्स के ऊपर ले लिया, ठीक है, और इसी को आपने अगर और सॉफ्ट करना है व्हाइट कलर दीजिए जरा। आपका मेकअप जो है वो इट हैज टू कम आउट रियली ब्लेंडेड, ठीक है। अगर आपने इसको ब्लेंड नहीं किया तो लाइंस आर नेवर गोइंग टू लुक ब्यूटीफुल, प्रोमिनेंट हो जाएंगे, बिल्कुल सही। फिजा आप इन्हें कंप्लीट करें, हम देखते हैं। और मिस्टर तापा, अगर आप प्लीज हमें इनके ऊपर आप कुछ लिप्स का बता दें कि हमने लिप्स को जब शेप करना है तो कैसे करना, और यहीं पर ही सिलेक्शन ऑफ वो जिसे कहते हैं बेस, हाँ बेस, बेस वो भले आप अपने हाथ पे, इनके हाथ पे, मेरे हाथ पे, कैसे सिलेक्ट करें हम, कैसे अप्लाई करें, वो हमें प्लीज बताइएगा जी सर। अच्छा, मुझे आप लिक्विड लिपस्टिक्स ला के दीजिए ब्राइट कलर्स के। नॉर्मली ब्राइट्स के जो बेस होते हैं ना हमारे यहाँ, क्योंकि कॉन्सेप्ट ये है कि आप दुल्हन गोरी गोरी नजर आनी चाहिए, गोरी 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 उफ गोरी। सो आपने अब आजकल जो स्किन है उसको प्रिपेयर किया जाता है, उसमें खाली आपने फाउंडेशन नहीं लगाना होता, ठीक है। तो प्रिपेयर कैसे करें? प्रिपेयर करने के लिए आपने मॉइस्चराइज किया स्किन को, आपने प्रॉपरली क्लेंस किया, क्लेंस करने के बाद आप फाउंडेशन के सिलेक्शन करते हैं। प्लीज सिलेक्शन जो है वो हाथों के इधर ना करें। कहाँ करें फिर? फोरहेड के ऊपर। अच्छा, लगा के दिखाएंगे। जैसे उनका फेस है, ठीक है, आप जरा सामने आ जाए हमारे पास, अगर ये स्किन टोन है सर तापा, इधर बैठ जाओ, तो हम कैसे सिलेक्ट करें कि इनके ऊपर कौन सी बेस जो है वो खूबसूरत लगे? अच्छा, देखिए इनका डार्क कॉम्प्लेक्शन है, ठीक है, ठीक है? अगर मैं इनको व्हाइट करूंगी तो ऑब्वियसली ये ग्रे लगेंगे, ठीक है ना। तो मैं इनके ऊपर जो कलर इस्तेमाल करूंगी एमएम बेस का, वो मौका ये लाते हैं, ठीक है, ठीक है। और जब वो क्यों है, क्योंकि वो है ऑरेंज से डार्क टोन्स में, ठीक है, ठीक है। डार्क कलर के ऊपर ऑरेंज टोन जो है वो उसको चमक देती है, ठीक है। डार्क कलर के ऊपर बेज, ग्रे, न्यूट, ये सारे कलर्स जो है वो उसको ग्रे कर देंगे। सो डार्क कलर के लिए जब भी हम ले तो उसमें ऑरेंज टिंट होना चाहिए, वो हमें दिखाएंगी ना जी, बिल्कुल, कि कैसे इन पे अप्लाई करें और कैसे हम सिलेक्ट करें कि कौन सी सूट कर रही है, और साथ ये भी हमें बताएं कि ये वाली सूट नहीं कर रही है। नहीं कर रही है। अच्छा, आप मुझे मौका और एक चीज तो हमें पता चली कि जब हमने बेस लेने जानी है, हमने बेस जो है अपनी फोरहेड पे, माथे पे ट्राई करनी है। सो बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि आप अपनी चीक बोन पे, अपने यहाँ पे इस साइड पे ट्राई कर लें, तो क्या ये भी मसला आपका ठीक है कि आप यहाँ पे अप्लाई करके चेक कर लें, या आप यहाँ पे चेक करें? नहीं, आई थिंक यहाँ पे तो खैर चेक करने का कोई तुक ही नहीं बनता, क्योंकि दीज आर द फोल्ड्स जो कि हमेशा नीचे की तरफ चले जाते हैं, ठीक है। तो इसके ऊपर नेचुरली भी एक शेडो आता है, ठीक है ना। तो अगर ये शेडो आ रहा है तो यहाँ पर आप कोई भी कलर लगा के क्यों चेक करते हैं? प्लीज चेक ऑन योर फोरहेड, ठीक है, ठीक है, क्योंकि वो आपके स्किन से क्लोज करीन है, ठीक है। और आप मिरर में देखते हैं, आप नेचुरल लाइट में भी चेक करिए अगर आपका दिन का फंक्शन है, ठीक है। अच्छा, अब नाउ आई हैव गॉट दीज थ्री कलर्स, ठीक है,
अब अगर आप इनमें देखें, जब आप इनको क्लोज लेकर आते हैं, कैमरा देख सकता है इनको, या हम आगे लें, आगे लें, ठीक है, ठीक है, अच्छा, इसके अंदर देखें कि ये बेज है, ठीक है, ये ऑरेंज टोन है और ये जो है एक वार्म कलर है, ठीक है, अब अगर हम इनको मैं लगाऊंगी तो दिस इज द कलर विच यू यूज, ठीक है, ठीक है, ये है लाते, ठीक है, लगाइए ना थोड़ा सा, मैं आपको लगा के दिखाती हूँ, ठीक है, और उसके साथ मैं आपको वो भी दिखाती हूँ जो लोग गलती करते हैं, ठीक है, कि जी आपने गोरा होना है, गोरा होना है, ठीक है, सो आई एम जस्ट गोइंग टू अप्लाई, गोरा होना है, सो हम ये वाला बेस लगा लें, तो इससे हम एकदम से देखे ना लग तो गोरे रहे हैं, सो सो व्हाट टू डू, हाउ टू अप्लाई, जरा हाथ साफ कर लूं, ठीक है, तो पहले हमने अच्छी तरह से अपने हाथों को खुद साफ करना है और उसके बाद हमने बेस लेकर जी और उसको अप्लाई करना है। हाँ, प्लीज मेक श्योर कि आपका जो है फोरहेड, आपके फेस जो है वो क्लेंज हुआ हो, ठीक है, सो अगर मैं आपको व्हाइट कलर लगा के दिखाती हूँ और मैं आपको ये भी बताती हूँ कि बहुत सी दफा When you are applying brushes, blenders, आपके पास ब्यूटी ब्लेंडर है ना, ठीक है, आप जो आपने देखा होगा जो कि टीयर शेप में आता है, ठीक है, आप उसके साथ भी ब्लेंड कर सकते हैं, बट प्रिपेयर योर स्किन, दिस इज ऑलरेडी मॉइस्चराइज, ठीक है, सो आई एम जस्ट गोइंग टू टेक द फेयर कलर जो कि नॉर्मली लोग जो है अप्लाई करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, कि जी हमें गोरा बना दीजिए, तो ये हमने इनके ऊपर ये फेयर कलर की बेस जो है जी वो अप्लाई की है, वैसे आप इसकी बात है गोरी तो ये हो गई है, गोरी तो हो गई, गोरी तो होने का आपको पता है ना क्रेज है, हाँ, बट नॉर्मली जब आप इसको अपने उसके हिसाब से देखती हैं नेचुरल लाइट में, नेचुरल उसमें, तो ये कलर जो है वो इनके स्किन के लिए नहीं है, ठीक है, तो फेस पे ऐसा लगेगा जैसे कुछ लगा हुआ है, जैसे कुछ लगा हुआ है, मैं ठीक है, स्पेशली आंखों के नीचे लगा के देखें अगर, ठीक है, ठीक है, सो ये एक जो टेस्टर वहाँ पड़े होते हैं उसे जरा खुले दिल के साथ इस्तेमाल करें, वो है इसीलिए, और वो है इसीलिए उसको अप्लाई करके आप अपने ऊपर अच्छी तरह ट्राई करें और फिर स्पेंड करें आप बेस के ऊपर, क्योंकि बेस जो है नॉर्मली सबसे ज्यादा एक्सपेंसिव और आमतौर पे नॉर्मली ये जरूरी है कि जो आप जो भी प्रोडक्ट सेलेक्ट कर रहे हैं बिकॉज इट इज गोइंग टू कवर योर स्किन, तो आप काइंडली इसको बेशक पैसे थोड़े से ज्यादा हो, ठीक, लेकिन होने ज्यादा चाहिए, सो ये एक साइड हमने आपको दिखाई जहाँ गोरा होने के शौक में हमने एक ऐसी बेस लगाई है जो हमें लग रहा है कि हमें गोरा कर देगी लेकिन उसका इफेक्ट ही आ रहा है, अब दूसरी बेस जो है वो हमने जो सिलेक्ट की वो है जो इनकी स्किन टाइप के हिसाब से, सो जो लोग भी जरा डार्कर टोन के हैं उनके लिए जो इस वक्त मुसरत आप बेस सजेस्ट करें, जो जिनको लगता है कि उनका स्किन टोन थोड़ा सा इस तरह से गंदमी है, तो उनको आप इस कलर जो हमारे रेंज है उसके अंदर वार्म कलर का एक पूरा पैलेट मौजूद है, नंबर क्या है, ठीक है, ये कहलाता है लाते, दिखाइएगा लाते, ओके, और इसके साथ आपके हाथ में मौका है, सो लाते जो हमने पहले लगाया है ये मौका है, नहीं वो फेयर था, वो फेयर था, ठीक है, सो ये लाते कलर जो है ये हमने यहाँ पर अप्लाई किया, ठीक है सो अब आप खुद देख सकते हैं कि इसके अंदर एक व्हाइट टिंच आ रही है और इसके अंदर जो है एक ऑरेंज टिंच है जो इस बिल्कुल आप इस लाइन के साथ देखेंगे तो आपको नजर आएगा, ठीक है, लेकिन जो एक गलती होती है वो मैं आपको बताऊं, मैं भी बेस लेने जाऊंगी ना और मैं अप्लाई करके देखूंगी तो मुझसे बताओ मैं इस वाले को पिक करूंगी, आप मुझे बताइए कि मेरा फैसला गलत होगा, फिर मुझे लग रहा है कि यार ये जरा फेयर टोन भी दे रहा है, जरा फ्रेश लुक भी दे रहा है और जरा सा आपको एनहांस भी कर रहा है, सी बात सिर्फ ये है फरा कि अगर आप एक माइंड सेट के साथ जा रही हैं और आपने गोरा ही लगना है, ठीक है, तो मैं क्या ही समझाऊं और आप क्या ही बताएं, कुछ समझ में नहीं आना, ठीक है, लेकिन मुझे ये पता है कि मेरी अकल जो है वो इस बात को एक्सेप्ट नहीं कर सकती, ठीक है, कि एक डार्क स्किन जो है वो सफेद लगेगी, सिर्फ चेहरा, आपका हाथ, आपका जिस्म का बाकी हिस्सा, आपके कान, ये सारी चीजें जो होती हैं साथ मैच करनी मैच करनी चाहिए, बिल्कुल सही, वरना ऐसे लगेगा चेहरे पे आपने कोई मास्क लगाया हुआ है, डन जी, सो ये सिलेक्शन ऑफ बेस की कुछ बात होगी, कुछ बातें जो है ये स्टाइलिंग के हवाले से और लिपस्टिक के हवाले से भी, ब्रेक पहले ले रहे हैं और हो रही है फिर आपसे मुलाकात।
خوشامدید. آج ہم آپ کو میک اپ کے بارے میں سب کچھ بتا رہے ہیں اور مسرت آپا میرے ساتھ ہیں فرام ڈپلیکس اور ایم ایم میک اپ, جس کے ساتھ ہم آپ کو ساری اپنی چیزیں جو ہے بتا رہے ہیں, جس میں لپس کی اب باری آئی. سو لپ شیپ کو ہم کیسے بنانا چاہیے ہمیں؟ لپس کے جو نا ڈفرینٹ شیپس, اس میں ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے, اگر آپ کے باریک لپس ہیں تو ان کو آپ نے اگر چوڑا کرنا ہے ٹھیک ہے, تو اتنی اسٹرانگ لائن نہ بنائے کہ صاف نظر آئے کہ آپ نے کچھ کیا کرنے کی کوشش کی ہے. سو اٹ ہیز ٹو گو نیچرلی. اور وہ کیا طریقہ ہے؟ فل ان کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہوتا ہے. جیسے ان کے باریک لپس ابھی بنے ہوئے ہیں, ابھی ہم نے یہ کیا ہے کہ ان کے لپس کے اوپر ایک, اب میں نے آپ سے کہنا ہے کہ اسی لپ کو مجھے تھوڑا سا انہینس کرنا ہے. ٹھیک ہے, اچھا ہم نے نیچے لپ پرائمر لگایا ٹھیک ہے, لپ بیس لگا سکتے ہیں, آپ موئسچرائزر لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کا بجٹ جس چیز کی اجازت ہے. ٹھیک ہے, پرائمر ایکسپینسو ہوتے ہیں, لپ بام آپ کو آرام سے مل جائے گا, آپ کوئی موئسچرائزر لگا لیجیے سو دیٹ آپ کے لپس پیٹرولیم جیلی لگا لیجیے ہلکا سا لگا. ٹھیک ہے, کیونکہ اگر آپ میٹ لپسٹک لگا رہے ہیں ٹھیک ہے, جو کہ ڈرائی افیکٹ دے گی جیسے کہ آج میں نے لگائی ہوئی ہے اور کتنی اچھی لگ رہی ہے, تو پھر آپ کو نیچے ضروری ہے کہ اب آپ تھوڑا سا اس کے نیچے موئسچرائز کریں. سو نیکسٹ ٹائم میں یاد رکھوں, کیونکہ جو میٹ لپسٹکس ہوتی ہیں وہ سٹے آن کرتی ہیں ٹھیک ہے, اور اگر لانگ لاسٹنگ میٹ لپسٹک ہے تو اس میں پھر آپ کو اس بات کا ضرور خیال رکھنا چاہیے کہ اگر اس کو آپ بہت تھک لگائیں گے تو وہ لائنیں بن جائیں گی. اوکے ٹھیک ہے, دا مور یو بلینڈ اٹ, اگین دا آرٹ آف میک اپ از آل اباؤٹ بلینڈنگ. اگر آپ اس کو بلینڈ کرنا نہیں سیکھیں گے تو سمجھ لیں کہ آپ جو ہے میک اپ اچھا نہیں ابھی تک کر رہے ہیں. سو واٹ یو ایم گوئنگ ٹو ڈو از کہ میں آپ کو اس طرف جو ہے وہ لپس کو تھوڑا سا انہینس کر کے دکھاتی ہوں. ٹھیک ہے, سو آپ دیکھ رہے ہیں ہم نے ایک ڈارک کلر پک کیا ٹھیک ہے, بہت خوبصورت ایک کلر, اور اس سے ہم نے ان کی ہونٹ کا جو پہلے آپ ایک اپنی نیچرل شیپ جو ہے آپ کی اس میں آپ لگا لیں, جو ایک شیپ بنا لیں, اور اس کے بعد اس کی آؤٹر جو لائن ہے مسرت آپ اس کو فالو کریں, ہے نا, فالو کریں تھوڑا سا اوپر, اس لیے لے کے جا رہے ہیں کہ ہم نے ان کے لپس کو کہا تھا کہ انہینس کریں, انہینس کریں, تھوڑا سا ہمیں بوٹاکس افیکٹ دینا ہے. جی اگر آپ لگوا لیں تو بہت اچھی بات, لگوا لینا چاہیے اسے اگر آپ کو ضرورت ہے, اور اگر آپ کو لو سیلف اسٹیم کا پرابلم ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ لگوانے سے آپ اچھا فیل کریں گی تو لگوا لیں, بالکل ہے نا, لیکن اگر آپ کو لگتا ہے وہ چیز جو کہ آپ ٹو میک یو فیل گڈ, دیٹ میکس یو فیل ہیپی گڈ اینڈ, مگر کوئی بھی چیز آؤٹ آف پروپورشن, آؤٹ آف آپ کے فیچرس کے کو خراب نہ کرے. ٹھیک ہے, اچھا سو واٹ وی ہیو ڈن از دیٹ اگر آپ دیکھیں تو یہ ان کی نیچرل لائن تھی اور یہ ہم نے اس کو تھوڑا سا انہینس کیا. اچھا ابھی نیچے والے لپ کو تھوڑا سا اور موٹا کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں, مطلب تھوڑا سا اور ہم اسے بوٹاکس لگا دیں. سو یہ وہ نیچرل طریقے ہیں کہ جس کے ساتھ وہ جو کہتے ہیں آج تو بالکل ڈفرینٹ لگ رہی ہیں, تو اس میں ایک دن ہم نے اگر اپنے لپس کو نیچرل شیپ پہ رکھا ہے, اگلے دن ہم نے اسے تھوڑا سا انہینس کر لیا ہے, تو اس سے اسپیشلی فار اسپیشل اوکیزن, جب کہ آپ نے, آپ کو پتا ہے کہ آپ ایک ایک پوزیشن پہ بیٹھیں گی, آپ کا آپ کتنا ڈفرنس آ رہا ہے. ٹھیک ہے, لپس جو ہے وہ بالکل فرق لگ رہے ہیں, لگ رہا ہے ایک سائڈ جو کسی ایک بندے کی ہے دوسری سائڈ کسی اور کی. آپ اس کو اگر آپ تھوڑا سا کور کر کے دیکھیں تو آپ کو نیچرلی پتا چلے گا کہ یہ یہ ہے ٹھیک ہے, یہ سائڈ اس طرح ہے, اس طرح سے ہے. سو لپ انہینس کرنے سے اتنا فرق پڑتا ہے فیس پہ. ساتھ ہی میں جیسے ہم نے تھوڑی سی جیسے کانٹورنگ کی بات ہو رہی تھی, اب یہ ایک دبلا چہرہ ہے, جیسے آپ نے کہا کہ آپ کے یو نو فیس ہے چھوٹا تو اس کو اور کیوں کانٹور کریں, تو جسٹ ہنٹ آف کلر ہیئر ٹھیک ہے, اور اس کے بعد آپ نے کیونکہ یہ برائٹ ہے تو آپ نے ان کو تھوڑا سا شائنر لگا دیا یہاں پہ ٹھیک ہے, تاکہ ایک طرح سے وہ ایک گلو کرتا ہوا فیس جو ہے وہ نظر آئے, اس کا افیکٹ ہے ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد آپ نے ہلکا سا بالکل پنک کلر جو ہے جی برش دیجیے گا ٹھیک ہے, وہ ان کے چیکس کے اوپر لگانا ہے ٹھیک ہے, تھینک یو. پنک کلر جو ہے جی وہ ہم ان کے چیکس پہ لگانے لگے ہیں, اس سے کیا ہوگا کہ ان کو پنک لگانا چاہیے کہ ان کو پیچ سلیکٹ کرنا چاہیے؟ جی ویسے میں نے پیچ سلیکٹ کیا ٹھیک ہے, کیونکہ پیچ کے ساتھ جو تھوڑا سا مسکرائیے پلیز, اور صرف یہاں پہ ٹچ کریں پلیز, اور میں نے ہلکا سا نوز کے اوپر کر دیا روزی چیکس ٹھیک ہے, یہ ہلکا سا
कलर जो है वो ब्लेंड किया, ये देखिए सारी चीजें कॉन्टोर हुई हुई है, ठीक है, यहाँ पे कॉन्टोरिंग हुई हुई है, यहाँ पे हमने शेडो लगाया, नोज पे कॉन्टोरिंग हुई हुई है, यहाँ पर हमने लाइट किया, ब्रिज ऑफ द नोज लाइट किया, ठीक है, और लिप्स जो है वो अगर आप इनका इस तरह का फेस देखें, इस साइड का काइंडली ऐसे कर लें, तो ये पूरा का पूरा फ्रॉम द जॉ लाइन टू द चीक बोन्स टू द हाइलाइटर forehead, nose and then the lips, ठीक है ना, और आप eyebrows देखें, इनकी eyebrows जो है वो thick की गई है, lash normally दुल्हने लगाती हैं, glitter लगा दिया और उसी हिसाब से अब ये दूसरी तरफ मुकम्मल करेंगी थोड़ी देर में हम बिल्कुल से बालों को। अच्छा, बालों की तरफ भी जाते हैं, यहाँ पे आपको बताते हैं हमने क्या किया। आपने इनकी बेस चेंज की है, हमने वो जो मेकअप वो खुद कर कर आई थी वो छोड़ दिया, ठीक है, और इस आधे साइड पे हम वो मेकअप कर रहे हैं जो कि इनके चेहरे को और बेहतर कर सकता है, ठीक है, ठीक है। नॉट दैट शी इज नॉट ब्यूटीफुल, शी इज वेरी ब्यूटीफुल, और वही बेस चेंज किया, आईब्रोज जो थे वो डार्क थी उनको ब्राउन के साथ करेंगे, ठीक है, लिप्स जो है उनको हम चेंज करेंगे, जब ये आधा इनका फेस फिजा कर लेंगी, ठीक है, तो फिर आपको नजर आएगा कि डिफरेंस क्या है मेकअप में, ठीक है। एक लाइट सा शेड उन्होंने बेस पे दिया और अब हल्के से डार्क टोन के साथ उन्होंने आंख की ये जो है सॉकेट लाइन ड्रॉ की, गोल्ड थोड़ा सा लगा दिया, ठीक है, दिन के वक्त का मेकअप है, शी इज वेयरिंग अ ब्यूटीफुल कलर, सो वी जस्ट वॉन्ट अ सॉफ्टर फ्रेश लुक ऑन हर फेस, ठीक है। तो अगर कैमरा देखे कि वो कैसे उसको ब्लेंड कर रही हैं, कि उन्होंने उसको आंख के अपर सॉकेट पे वो कलर अप्लाई करते हुए और उसके बाद इसे कॉर्नर से ब्लेंड करते डीप कर दिया। और फिजा ने मेरा इतनी दफा मेकअप किया हुआ है, उस दफा आपको पता है फिजा कितनी दफा किया हुआ है, कोई हजारों दफा, जब भी मैं आती थी तो ढूंढ के इसके पास फिजा कहाँ है, फिजा कहाँ है, बैठ के इंतजार करके फिजा से मेकअप में कराया किए। अब जी हम बालों की तरफ आते हैं, ठीक है, आजकल जो है आपको पता है बच्चियाँ कर्ल्स देना चाहती हैं, थोड़ी सी अगर हाइट देनी है, आई प्रेफर कि सॉफ्ट बैक कॉम्बिंग हो, ठीक है, वो पत्थर वाली ना हो, ठीक है, और जो सामने के ये हमने बाल छोड़े हैं ना, इनको हम इन्हीं के ऊपर हल्के हल्के लेके जाएंगे, ठीक है। खूबसूरत बाल वो लगते हैं जिनमें वेव हो, जिसमें मूवमेंट हो, ठीक है, ठीक है, आप ये दिखा सकते हैं काइंडली कि ये कैमरा नहीं, कि हमने उन्हीं बालों को हल्का सा पिक कर, ठीक है, इनको पिक किया और इनको हम इस तरह करके लेके जाएंगे, ठीक है, और इसके लिए आप खाली स्प्रे के साथ भी इनको सेट कर सकते हैं और आप चाहें तो इनविजिबल पिन के साथ कर सकते हैं, ठीक है, ताकि हम देख, और मैं आपको इनविजिबल पिन की भी जरा चलाकी बताती हूँ। अच्छा, ये इसे इनविजिबल पिन कहते हैं, ठीक, एक और दीजिए, ठीक है, ये एक जुड़ा पिन की तरह की, हाँ, ये बिल्कुल सॉफ्ट पिन्स होते हैं, नॉर्मली लोग क्या करते हैं इनको ऐसे करके यूं लगा देते हैं, ठीक है, जो थोड़ी देर के बाद स्लाइड आउट कर जाती है, ठीक है, हमेशा इनविजिबल पिन का एक हिस्सा जो है ना इस तरह मोड़ लेना चाहिए, एक हिस्सा जी, ठीक है, दोनों नहीं एक जी, ठीक है, ये ठीक है, यानी उसके एक टांग को थोड़ा सा तोड़ लें, मोड़ लें, थोड़ा सा मोड़ लें, ठीक है, ठीक है, अब इसको देखें तो ये मुड़ा हुआ है और एक तरफ ये है, ठीक, अब जब हम ये पकड़ेगा प्लीज, अब जब हम इसको स्लाइड इन करेंगे, सही, तो ये अब अपनी जगह से हिलने का नहीं है, ठीक है, ठीक है ना, और हमारे एक बड़े कर्ल्स, हाँ, अब कर्ल्स जो है ना सॉफ्ट, क्योंकि हम इसी तरह का इफेक्ट देना चाहते हैं, सो यू नो लेट्स हैव अ वेरी वेरी सॉफ्ट इफेक्ट, पिन्स देते जाइए मुझे, ठीक है, और साथ साथ मैं फिजा पे भी नजर डाल रही हूँ, फिजा ये अब क्या कर रही है, पाउडर लगा रही है बेस के ऊपर, ठीक है, और अब बेस की और उसके ऊपर अब हल्का सा उन्होंने पाउडर, ठीक है, पाउडर के साथ उसको थोड़ा सा कॉम्पैक्ट कर रही है। अच्छा, यहाँ पे मुसर ने क्या खूबसूरत देखिए, सिर्फ एक ये वेव, अच्छा थोड़ा सा मुझे स्प्रे दीजिए प्लीज, बालों के वही रूटीन नेचुरल जो कि कर्ल सामने थे उनको लिफ्ट करके, अब थोड़ा सा अगर कैमरा इस एंगल से देखे ना, जहाँ जहाँ पे ये, तो ये ऐसे लग रहा है जैसे एक बहुत स्टाइल क्रिएट किया, एक्चुअली कुछ नहीं, ठीक है, अच्छा हेयर स्प्रे जब लोग करते हैं तो वो बिल्कुल ही करीब जाके ऐसे नहीं करें, इसको थोड़ा सा दूर रखे, एंड सो देट इट जस्ट स्टेज देयर, ठीक है, आपके बाल, आपके कर्ल्स, वो सारी चीजें जो है वो नेचुरल अंदाज में होनी चाहिए, ठीक है, ठीक है, सो वी हैव जस्ट टेकन द वेव्स एंड द मूवमेंट हेयर, ठीक है, ठीक ठीक, अब हम इस तरफ जो है इस तरफ लेकर आइए, ठीक है, सेम वे ये मूवमेंट्स लेके गए, ठीक है, ठीक है, आपने लिफ्ट करना है, प्लीज बड़े आराम से लिफ्ट करिए और स्प्रे करें, अच्छा दिस इज
अ वेरी ब्यूटीफुल गर्ल आजकल फैशन में है, अगर आप इसको अलग करना चाहते हैं आप इसको अलग कर लें, इतनी चीजें बन जाती हैं कर्ल्स के साथ कि मजा आ जाता है। ठीक है, बाल होने चाहिए, स्टाइल बन जाते हैं। नहीं, आप एक्सटेंशन लगा लें। ठीक है, लोग घबराते हैं एक्सटेंशन फलां महंगे हैं, इट्स नॉट महंगे, आप एक वो री यूज होते हैं, वन टाइम इन्वेस्टमेंट, आपकी वो इन्वेस्टमेंट होती है, आप उसको आराम से करें, आप इन बालों को कर्ल्स कर लें, जस्ट गिव अ लिटिल नॉट हेयर और नेचुरल तरीके से। अच्छा, और एक चीज और मैं आपको बताना चाहती हूँ, दिस इज मिलियन डॉलर टिप। जब कर्ल्स होते हैं, नॉर्मली बच्चियां कहती हैं कि जी हमारे कर्ल्स जो है ना वो खुल गए। ठीक है, सो होता यह है कि आपने इस तरह एक कर्ल उठाया, उसके बिल्कुल एंड से पकड़े और उसको ऊपर लेके जाइए। ठीक है, ठीक है, यूं कर दें। अच्छा, तो वो खुले हुए कर्ल्स भी एकदम से जी, और ये कभी सेट हो जाएंगे और ये खुलेंगे नहीं। ये आपने पकड़ा, ये देखें, देख रही हैं आप? देख रही हूँ बिल्कुल, और वो वाकई एकदम से, और ये हिलेंगे नहीं अपनी जगह से। अच्छा, सो हर दफा जिनको लगता है कि उनके कर्ल्स खुलते हैं, जिनको नहीं भी लगता, वो एनहांस कर्ल्स के लिए कर्ल्स करवाने के बाद ऐसे एक एक कर्ल को पकड़े और उसको हल्का सा ऊपर पुश कर दें। ठीक है, इस तरह से ये कर्ल्स जो है लॉक हो जाएंगे, लॉक भी हो जाएंगे और देखें वॉल्यूम आ गया। बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल। सो ये एक टिप जो है, वाकई ये मिलियन डॉलर टिप है। इसे के फ्लैट हो जाते हैं, एकदम से ड्रूप कर जाते हैं, कर्ल खुल जाते हैं, और आजकल के मौसम में खासतौर पे जब इतनी गर्मी होती है, पसीना आता है, तो कर्ल्स तो गए। सो ग्रेट, कितना ये जबरदस्त एक टिप आपने हमें दे दी। ठीक है, अब आप अपना जरा फेस पे रखें एंड देन जस्ट अ स्प्रे। ठीक है, ऑफ द हेयर, सो वी आर डन, ब्यूटीफुल। और यहाँ पे देखें, हमने इनका भी वो फिनिश कर लिया है। अब आप देख रहे हैं कि इनके फेस का एक एनहांस सा लुक जो है वो आपके सामने है कि किस तरह से होगा। और यहाँ पर फिजा ने भी अपना मेकअप ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया। फिजा, थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करें, आंख के नीचे क्या कर रही हैं अब आप? इस तरफ करें जी, बिल्कुल, ये कैमरा सामने। अच्छा, सो बड़ा ब्लेंडेड सा आंख के ऊपर, आप एक्सप्लेन करें कि क्या किया है इन्होंने। इन्होंने ये किया है कि एक तो पहले इनका बेस चेंज किया। ठीक है, इनको बेस कौन सा लगाया, मुझे बेस कौन सा लगाएगा? नेचुरल वार्मथ है, नेचुरल वार्मथ है। ठीक है, अगेन ये वो है जिसमें दिस इज आमंड बिटे, नेचुरल वार्मथ जो कलर है वो इसके अंदर भी आपके थोड़ा सा ऑरेंज टिंच आता है। ठीक है, जो जरा सा जिनका कलर सांवला है वो लगाने में एकदम से बहुत अच्छा सा इम्पैक्ट जो है जी आएगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है। सो हमने वो लगाया, अब इसके बाद फिजा ने उनकी आईज बंद करेगा बेटे, आईज के ऊपर सॉफ्ट सा ब्राउन कलर, ठीक है, और डार्क ब्राउन के साथ डेप्थ दी है इनकी आंखों पे, हाइलाइटर हल्का सा टच किया है, ठीक है, और एक मक्खी जो है उसको भी टच कर रही है। सो ठीक है, अच्छा, एंड देन नाउ वी आर गोइंग टू अप्लाई द हाइलाइटर। ठीक है, हाइलाइटर क्यों लगाते हैं आईब्रोज के ऊपर? इसलिए कि आपने जो सॉकेट लाइन ड्रॉ की है वो आप थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग नजर आएगी, एनहांस हो जाएगी। ठीक है, क्योंकि याद रखिए कि लाइट कलर बाहर लेकर आते हैं, डार्क कलर अंदर लेके जाते हैं। आंख बंद कीजिए, एक तरफ इनकी वो आंख है जो इन्होंने खुद से मेकअप किया हुआ था जिसमें ब्लेंडिंग नहीं है, दूसरी तरफ आपको वो आंख नजर आ रही है जिसमें ब्लेंडिंग है, और बड़ा उन्होंने मर्ज करके वही लाइनर लगाया, लेकिन उसको डार्क ब्राउन शेड के साथ ब्लेंड कर दिया और मर्ज कर दिया, तो आप देख सकते हैं कि दोनों में कितना रिफाइंड एक लुक है, एंड देन वी कैन जस्ट फर्क आ रहा है। ब्लश ऑन दीजिएगा मुझे, मैं आपको वो ब्लश का भी बता दूं। ठीक है, साथ साथ के, क्योंकि ये दिन के हिसाब से करें और हम डिप तो वही ले रहे हैं। ठीक है, ठीक है, लेकिन हम इसको सिर्फ इनके ब्लेंडेड इफेक्ट के साथ ला रहे हैं। ठीक है, ठीक है, यही कलर ऊपर चला गया, यहाँ पे इनके हमने पहले ही ब्राउन कलर का वो दिया हुआ था। ठीक है, ठीक है, थोड़ा सा मुझे ब्राउन दिखाई, बहुत लाइट सा हमने एक कलर जो है वो इनकी चीक्स पे दे दिया। ये वो है लाइन, है लाइन कंटूर, ये यहाँ पे आ गई। ठीक है, ये हमने कर दी और ये यहाँ डन। सो फिजा जब तक मेकअप साथ साथ कंप्लीट करती हैं, गुलाब और असीस जो है, आप असीस अकेले, तो असीस आइए, एक खूबसूरत सा गाना जो है वो हम आपसे साथ साथ सुनते हैं, और फिजा का मेकअप भी हम आपको साथ साथ देख रहे हैं, बस आपने गाना खत्म होने से पहले मेकअप कंप्लीट करना है। खुश
खुशामदीद। सिलेक्शन ऑफ ज्वेलरी भी तो बहुत अहम है मुसर्रत पापा। अब आपने खूबसूरत सी माला पहनी हुई है जी, और वो कितनी अच्छी लग रही है, कितना एनहांस कर रही है। तो आप आगे थोड़ा सा हमें यहाँ पे बताएंगी कि नादिया जो है, नादिया की ज्वेलरी का नाम क्या? नादिया जी, इस जेमस्टोन्स बाय नादिया। जेमस्टोन्स बाय नादिया, ठीक है। सो इसमें ये आपने खुद डिजाइन की हुई है? हाँ, तकरीबन मेरे अपने डिजाइन हैं, कुछ मेरे साथी होते हैं साथ, जो हम मिलके कुछ एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करके हम बनाते हैं। और ये सारे हमारे जो प्योर ट्रेडिशनल कल्चरल, जी जी बिल्कुल, ये प्योर ट्रेडिशनल कल्चरल प्रोसेस में मॉडर्न हम टच देते हैं। फिर बाय द टाइम जैसे जैसे हमारे फैशन, हमारे ड्रेसेस का स्टाइल चेंज होता है, हमें भी फॉलो अप करना होता है अपनी ज्वेलरी के साथ, क्योंकि हम एक ही चीज पर तो नहीं रुक सकते कि हाँ अब हम ये बना रहे हैं तो बस। अच्छा, ये कितना खूबसूरत है ये, यानी बाजू का जो वो इसे क्या कहते हैं? इसको हम बाजू बंद कह सकते हैं, बाई कह सकते हैं, हैंड पीस कह सकते हैं, ठीक है, व्हाटएवर। सो ये दुल्हन ना, अगर आपने कोई एक अच्छा सा ड्रेस पहना हुआ है और उसके साथ सिर्फ ये पहना हुआ है जिसमें बाजू थोड़े से नजर आ रहे हैं आपके, exactly. तो कितना खूबसूरत लगेगा। बिल्कुल, जैसे एम्बेलिश हो रहा है आजकल बाजुओं के साथ, प्लस आपने ये हैंड पीस भी पहना हुआ तो ये आपको डबल डबल उसमें करेगा। और इसी तरह से मुझे भी, चूंकि ज्वेलरी मुझे हाथों की बाजू भी ज्यादा अच्छी लगती है, तो मैं, मेरी नजर जो उसी पे ही जाके रुकती है। सो ये कितना खूबसूरत लग रहा है। गोल्ड प्लेटेड कुंदन ज्वेलरी, इसको हम कुंदन स्टाइल में बोलते हैं, और इसका थोड़ा डिफरेंट है, जो आपने पहले हैंड पीस पकड़ा हुआ था उसका वर्क थोड़ा डिफरेंट है, ठीक है। तो ये हमारा सारा वर्क डिफरेंट तरीके से हम करते हैं। जो यंग बच्चियां हैं, हाँ जी, मतलब एक तो शादी का मौका है तो उसमें तो सब झमझम पहनते हैं, व्हिच इज आई थिंक दिस इज अमेजिंग एंड ब्यूटीफुल। बट जस्ट टू ऐड अ कंटेम्पररी टच, ये लाइट है, प्लस आपके ड्रेस को ये इनहेंस करेगा और आपको बहुत ज्यादा ओवरलुक में वो चीज नहीं जाती। जैसे मैंने ये ड्रेस पहना हुआ है, तो इस पे मैं साथ ही पहन लूँ, एग्जैक्टली, तो ये अच्छा लगेगा, है ना? बिल्कुल अच्छा लगेगा, एकदम से जरा एक कॉम्प्लीमेंट करेगा, कॉम्प्लीमेंट करेगा, तो एक लुक सी आ जाएगी अगर मैं इसे मतलब और हेवियर करना चाहूँ। जी बिल्कुल, पार्टी में आजकल ये इस तरह के बड़े स्टोन्स के साथ गले के लिए जो है, ये चीजें बहुत कॉमन एंड बहुत पॉपुलर है। बिल्कुल, ऑल ओवर द वर्ल्ड ये बहुत ज्यादा फेमस हो रही है ज्वेलरी, और इसका ट्रेंड बहुत ब्लैक वाला जी। आप यहाँ जैसे ये नीचे देख सकते हैं, ये हमारे सिर्फ वो है, इसकी बात कर रही है, कैजुअल लुक के लिए जी। दिस आल्सो लुक्स सो ब्यूटीफुल विद अ प्लेन ड्रेस। ये देखना आपने जैसे पहना हुआ है, आपको पहना के देखूं, सो वाह वाह वाह, ये ब्लैक के साथ क्या लग रहा है, जरा कितना खूबसूरत ये आप पहनेंगे, और हम दोनों ये पहन के बस चलें जी। ये तो बिल्कुल बहुत अच्छा हो गया, ये तो सही कीमत पूरी हो गई। सो ये इस तरह से ये डिफरेंट, अच्छा प्राइस मुझे बताइए कि प्राइस के लिए बहुत ज्यादा घबराने की बात नहीं होती। नॉर्मली लोग समझते हैं कि हाँ हम गोल्ड प्लेटेड में जाएंगे और हैंडवर्क में जाएंगे, मस्ट बी वेरी एक्सपेंसिव, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। हमारी प्राइसेस बिल्कुल लो से अब तक जाती हैं। हम 1000 से हमारा पीस शुरू होता है, और विच इज 25,000-30,000-50,000 तक चला जाता है, लेकिन ये है कि हम एक नॉर्मल प्राइस में एक अच्छी है, आप अपनी जो है ना चॉइस मेंटेन कर सकते हैं। फर्स्ट क्या, कोई सिर्फ ये इयररिंग्स जैसे मुसर्रत पापा को बहुत पसंद है, उन्हें ये नहीं चाहिए इतना हैवी, और वो सिर्फ ये लेना चाहे, जी बिल्कुल, तो ये पॉसिबल है, हाँ, क्योंकि ये हमारा हैंडमेड काम है। अच्छा, क्या ऐसा भी हो सकता है कि जैसे मैं कोई अपना डिजाइन आपको कहूँ कि मुझे ये डिजाइन इस तरह का बना दे हाँ। तो वो भी बिल्कुल, बन सकता बिल्कुल है? ये भी पॉसिबल है, और बल्कि ये तो बहुत ज्यादा चीजें हो रही हैं। ये कितना एक खूबसूरत एक ट्रेडिशनल पीस है, जी अगर मुझे किसी जगह पे हैवी उसमें करना पड़ता मंगोल में ये वाला पिक करके तो ये पहनूंगी, हाफ प्रोग्राम में ये पहनना ही चाहिए, ये पहनना ही चाहिए, ये बहुत बड़ा नहीं लग रहा, खूबसूरत लग रहा है। एक मुझे बताइएगा जो मैं आपको कह रही हूँ कि बहुत बड़ा लगता है जी, ये मेरे फेस पे बहुत बड़ा लगता है, तो पहनना चाहिए या नहीं पहनना चाहिए? ये जब आप पहन के मुझसे नहीं ऑडियंस से पूछेंगी और अपने आईने से पूछेंगी तो वो आपको बताएगा कि बिल बताएगी ऐसा लगता है, क्योंकि अगर मैं तारीफ करूंगी तो वो एक वो बात हो जाएगी कि हाँ अपनी चीज है तो बिल्कुल। लेकिन आप ये देखें कि जैसे फैशन चेंज होता है, लाइक आप शॉर्ट शर्ट में आई हैं तो आप बिग ज्वेलरी में भी आ सकती हैं, ठीक है, क्योंकि ये फैशन के साथ, और जो चीज फैशन में आ जाए वो जाहिरी बात है वो प्यारी लग रही होती है, बिल्कुल बिल्कुल भी आपको जो है ना अजीब नहीं लगती। वो आपके कहने पे मैंने बाकी के प्रोग्राम के लिए, थैंक यू सो मच, लेकिन मुझे लग रहा है कि जैसे ये बहुत बड़ी बड़ी कोई चीज है,
नहीं, ये बस थोड़ा आपका वो होता है कि आप कभी नहीं पहनते हैं, आप इतने यूज टू नहीं है तो, लेकिन ये है कि थोड़े टाइम के लिए आप अपनी लुक चेंज करने के लिए, और ये वाकई आपके लुक को चेंज किया है। एक्चुअली जो चीज आप कभी नहीं पहनती है वो जब आप पहली दफा पहनती है तो मे बी यू आर कॉन्शियस अबाउट इट, लेकिन वो आपकी लुक को चेंज कर रहा होता है और आपको ज्यादा फर्क पड़ रहा होता है। अच्छा सर, अगर आपको इन तमाम में से कोई एक अपने कानों में पहनने के लिए पिक करना हो तो आप फर्स्ट किया कौन सा पिक करें? कानों के लिए भी कर सकते हैं, चॉइस हमें अंदाजा होना चाहिए। मैं छोटी छोटी पहनती हूँ, ये बड़ी बड़ी है, बट ये इस तरह से है कि मे बी इफ आई गो टू अ वेडिंग, ठीक है, तो मैं इसको पसंद करूँ, ठीक है। और ये वैसे पूरा सेट कितना खूबसूरत है, ये तकरीबन कितना कॉस्ट में होगा? ये बहुत ज्यादा कॉस्टली नहीं है, ये आप हमसे कर सकते हैं 8-10 में, हम ये चीजें जो है ना इनको वो करते हैं, क्योंकि हमारी ज्वेलरी नॉर्मल आई मीन ब्रॉस और वो उस पर नहीं है, हम गोल्ड प्लेटेड पे जाते हैं और हमारे जो स्टोन्स हैं वो स्टोन हैं जो हम गोल्ड के वर्क के साथ यूज करते हैं। यू कैन सेमी प्रीशियस, बिल्कुल सही। सो ये अपने लिए पिक किया है, पसंद किया है मुसरत आपका। खास मौका किसकी शादी होगी तो वो खास मौका होगा, किसी बहन की बेटी की ही। देखिए शादियों का सीजन है और बड़ी ईद के बाद तो वैसे भी ये सब कुछ शुरू हो जाना है, और हमारी शॉप्स भी माशाल्लाह बहुत ज्यादा वो उसमें चले जाएंगे, रनिंग पोजीशन में चले जाएंगे। गुड लक नादिया, थैंक यू सो मच। अच्छा यहाँ पे फिजा ने भी मेकअप डन कर लिया है, सो फिजा का मेकअप भी हम थोड़ा सा देख लें कि फिजा ने क्या क्या कुछ यहाँ पे किया, और ये साइड इनकी जो है वो कितनी खूबसूरत और कितनी फिनिश और डन लग रही है। वैसे तो सेम फेस है और आप खूबसूरत है, लेकिन इस साइड पे अगर हम देखें तो वो बात नहीं है, वो लुक और वो बात नहीं है जो कि हमने जो यहाँ पे उनको ब्लेंडिंग के साथ एक क्रिएट किया है। तो वो अच्छा, मैं ब्लेंडिंग पे ये भी बताना चाहती हूँ कि ब्यूटी ब्लेंडर्स जो हैं ये आजकल दे आर वेरी पॉपुलर, ठीक है, एंड दे एक्चुअली हेल्प अ लॉट ऑल्सो। तो जो मैंने बात की थी कि फाउंडेशन लगाते हैं तो स्किन को प्रिपेयर करना, तो आप इन ये दे आर वेरी सॉफ्ट स्पंजेस, ठीक है जी, और इसमें आप अगर देखें तो इसके डिफरेंट शेप्स भी हैं, यानी कि ये थोड़ा सा आगे के साथ इसका वेज शेप है, यानी आपने आंख के नीचे लगाना नीचे। है तो आप अपने हाथ से पकड़ के बहुत आराम से यूज करके ब्लेंडिंग जो है वो कर सकते हैं, आपको किसी की जरूरत नहीं। इसकी शेप ऐसी बनी हुई है कि ये अपने आपकी फेस के ऐसे एरियाज को कवर करेगा। एंड देन दीज आर स्मॉलर शेप्स, ये बहुत बड़ा एरिया, यानी कि कोई नेक पे लगवाना चाहता हो या चीक्स वगैरह। इनसे क्या फर्क पड़ता है, हाथ से ब्लेंड करने से क्या फर्क पड़ता है? इस तरह से फर्क पड़ता है कि कॉमनली अगर आप घर में कोई खाना पकाती हैं तो आपने चुटकी भरी और डाल दिया और खाना मजे का बनेगा, इसमें कोई शक नहीं है, हाथ का जायका। लेकिन हाँ, लेकिन जब आप उसको प्रेजेंट करते हैं और जब आप खूबसूरत तरीके से चीजें लाते हैं तो उसके टूल्स बहुत जरूरी होते हैं, ठीक है, और ये वही टूल्स हैं जो आपके ब्यूटी को खूबसूरत करने के लिए होते हैं। ब्रशेज होते हैं, मगर प्लीज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हाइजीन जो है ना उसमें कभी पीछे ना रहें, ठीक है। ये ब्लेंडर्स जो हैं इनको वॉश किया जाए हर इस्तेमाल के बाद, मतलब है सर्फ से आम धो लिया जाए, आप इसको बेशक धो लें पानी के साथ। आप मैं वैसे आई प्रेफर कि वो आप कोई फेस सोप जो होता है उससे वॉश जो है उससे इसे उससे करें, और उसके बाद फिर आप उसको हल्का सा कोई एंटीसेप्टिक लोशन डाल के पानी में डिप करके और फिर निकाल के रख लें, ठीक है, सो दैट जो जर्म्स वगैरह हैं, और अगर आपके पास अगर आप सैलून ओनर हैं तो यू ऑलवेज हैव स्टरलाइजर्स, ठीक है, जो कि ड्राई स्टरलाइजर्स भी होते हैं उसमें रख के उसको खत्म करना डन जी। और आप देखिए ब्राइड ने भी जो ज्वेलरी पहनी हुई है ये भी नादिया की है, और खूबसूरत कॉम्प्लीमेंट कर रही है उसकी ड्रेस को, और वो जो हमारी प्यारी सी सिंगर अभी आएंगी। हाँ सिंगर आइए जनाब, आपका गाना आ गया गुलाब, सो गुलाब हमें गाना भी सुनाएंगे और गुलाब का मेकअप मुसरत आपा ने ही किया हुआ है। गुलाब आप पहले थोड़ा सा आपका मेकअप हम डिस्कस कर लें कि गुलाब को हमने क्या लुक दी है और गुलाब को हमने क्या क्रिएट किया है, तो इनके फेस पे क्या पिक्चर? बेसिकली ये आज इन्होंने साड़ी पहनी है, ठीक है, और साड़ी के साथ जो है ये भी नादिया का, हाँ ये नादिया का है, बहुत खूबसूरत लग रहा है माला करके। अच्छा अगर आप इनके मेकअप की तरफ तवज्जो करें, अगेन फिजा आपने किया इनका, तो इस मेकअप में इन्होंने इनकी आंखें खूबसूरत है, वही सॉफ्ट ब्लेंडेड लुक है, लिप्स के शेप देख लीजिए, कॉन्टोरिंग देख लें कि दिस कॉन्टोरिंग इज सो ब्लेंडेड, और आंख ऊपर करिए जरा प्लीज ऊपर,
तो आप देखिए कि आंखों के अंदर काजल डाला है और उसके साथ ही नीचे ब्लेंड कर दिया. प्लीज मेकअप इज ऑल अबाउट ब्लेंडिंग. लाइने नहीं लगाएं और लगा के उन्हें छोड़ना दें. और चलिए गुलाब आपसे हम शुरू करें. अच्छा माला को क्या किया? उसकी सेटिंग इतनी ब्यूटीफुल नहीं आ रही. ठीक है तो सेटिंग इसकी बताएं. माला पहने तो फिर उसकी सेटिंग भी कि सेटिंग कैसे खूबसूरत आनी चाहिए. और अच्छा बताइए जी, ये बताती हैं तो क्या क्या कुछ इसमें हमें करना है. अच्छा यानी ये भी माला हाँ बिल्कुल बीड्स को सेट करना है. जितने इसके बीड्स हैं जितने इसकी लाइन बताना चाह रही हूं. मैं यहां पे बताना चाह रही हूं कि जब वलीमा है शादी है तो मेहंदी के हिसाब लोग बहुत तैयार होते हैं. तो बेसिकली शी इज वेयरिंग मेहंदी के हवाले से फंक्शन अब बहुत बड़े बड़े होते हैं. सॉफ्ट टोन रखना चाहिए मेकअप का. ठीक है सॉफ्ट लिपस्टिक ब्लेंडिंग वैसे ही है. लाइनर खाली लगाया है और आईब्रोज जो है वो आप देखें कि हमने उसको जरूर उसी तरह से किया. बिल्कुल और इनकी ज्वेलरी जो है वो नादिया की. नादिया मुझे बताओ माला ठीक होगी? मैं ठीक हो रही माला देखना चाह रही हूँ कि ठीक माला कौन सी होती है. तो इसका मतलब है कि ये सारी जो है मोती पर्ल्स ये बड़े सीक्वेंस ये एक सीक्वेंस में आए ताकि इनकी ब्यूटी का पता चले. नीचे से ये हमने खुद ही इनको थोड़ा सा मिक्स अप्स एंड डाउन्स किया लेकिन ये स्ट्रेट यहाँ से सीधा आएगा तो इसकी लुक जो है डन. सो गुलाब और असीस खूबसूरत गाने के लिए. शामदी जनाब, अब मैं आपको अपनी जिस मेहमान से मिलाने जा रही हूँ इनसे मिलकर तो मैं खुद इतनी हैरान हूँ कि मैं आपको बता नहीं सकती. कभी आपने सुना है कि पॉलीसिस्टिक ओवरीज और उसके साथ जो इन्होंने वजन कम किया है 30 केजी वजन, यानी इनका अपना जो वजन था वो 100+ था और एक साल के अरसे में 100 केजी तक इनका वजन था और एक साल के अरसे में इन्होंने 30 किलो वजन जो है वो कम किया है पॉलीसिस्टिक ओवरीज के साथ. सो कैसे किया है, कैसे इन्होंने ये मोजज़ा ये मेरेकल ये जादू जो है वो करके दिखाया है, ये शेयर करने के लिए आज मेरे साथ आसमा मोइन है जो बड़ी इंस्पिरेशनल है. इससे कि अगर ये कर सकती हैं तो फिर आप भी कर सकती हैं, हम सब कर सकते हैं. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. कैसी हैं आसमा? बिल्कुल ठीक ठाक. मैम पॉलीसिस्टिक ओवरीज में तो वजन बढ़ता है सिर्फ और हर रोज बढ़ता है और बढ़ता है और बढ़ता है और जब बढ़ना शुरू हो जाता है तो आदमी तो लो सेल्फ इस्टीम में चला जाता है, कहता है बस मैं तो ऐसा ही हूँ. जी बिल्कुल इसी तरह होता है. और एक पॉइंट ऐसा भी आता है कि जब आप ये सोच के बैठ जाते हैं कि मैं अब इसके बाद वजन बिल्कुल कम नहीं कर सकती, शायद इसके बाद बहुत मुश्किल हो जाएगा करना, या बस इंसान जो है ना वो होप ही छोड़ देता है, उम्मीद छोड़ देता है कि आप नहीं कर सकते. लेकिन मेरा सब लेडीज के लिए मैसेज है कि पॉलीसिस्टिक ओवरीज में वेट कम करना मुश्किल है लेकिन इम्पॉसिबल नामुमकिन नहीं है. सो ये कैसे आपने शुरू किया, कैसे ये ख्याल आया, सोच आई? शुरू ऐसे किया कि शुरू से तो मैं कभी ओवर वेट कभी भी नहीं थी, ओबेस नहीं थी, लेकिन somehow कुछ ही पॉलीसिस्टिक का जब पॉलीसिस्टिक किस इस एज पे स्टेज पे डेवलप हुआ? मुझे आफ्टर माय सेकंड बेबी, बच्चे के बाद. उसके बाद मुझे ये आफ्टर उसके सेकंड बेबी के 6 मंथ्स की बर्थ के बाद मुझे ये डायग्नोज हुआ कि मुझे पॉलीसिस्टिक ओवरीज हैं. और somehow कुछ सिम्टम्स ऐसे थे कि लेथार्जिक फीलिंग और इस तरह की चीज़ें. और इसमें बेसिकली पॉलीसिस्टिक ओवरीज में आपके साथ ये होता है कि जो इंसुलिन की प्रोडक्शन होती है वो थोड़ा डबल हो जाती है आपकी बॉडी में. वो आपने क्या कोई मेडिसिंस यूज की थी क्या, बर्थ कंट्रोल मेडिसिन? मैंने पॉलीसिस्टिक ओवरीज जब डायग्नोज हुई तो ऑब्वियसली डॉक्टर्स ने मेडिसिंस प्रिस्क्राइब की थी, लेकिन उससे पहले जिसकी वजह से कॉज हुई कोई नहीं यूज कर कोई भी ऐसी चीज कुछ भी नहीं था. जैसे ये था कि जस्ट नॉर्मल एक फेशियल हेयर ग्रोथ एबनॉर्मल फेशियल हेयर ग्रोथ थोड़े से 2-3 बाल नजर आए तो डॉक्टर के पास चेकअप कराने के लिए गई और जब वहां पे गई हूँ तो डायग्नोज हुआ ये चीज और उन्होंने मेडिकेशन पे लगाया. मेरी गलती ये थी कि मैंने भी कोई रिसर्च या कोई चीज पे नहीं की और बस उसको समझ कि मैंने मेडिकेशन स्टार्ट कर दी. एंड विद इन 1.5 ईयर 2 ईयर्स मैंने इतना वेट गेन किया. आई लाइक मैं आपको ये बताऊं कि ट्रिपल अमाउंट ऑफ वेट मैंने गेन किया. आई वाज लाइक 55 केजीज और उससे मैं 100+ पे चली गई. अच्छा और वहां तक जब बंदा चला जाता है तो फिर वापस आना वो बहुत मुश्किल लगता लोग है. भी तो बहुत तंग करते हैं ना और खास तौर पे मियां. बस नहीं हस्बैंड तो मेरे माशाल्लाह सपोर्टिव थे. मिसाल आप हंसी
हस्बैंड तो मेरे काफी सपोर्टिव थे, उनको था कि तुम जैसी हो मुझे कोई इससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन खुद से जो बंदा पहले से फिट रहा हो और फिटनेस फ्रीक हो तो वो जब एकदम से गेन करना शुरू करता है और उसको कोई नजर नहीं आ रहा था कि कोई सोल्यूशन नहीं नजर आ रहा था कि क्या करूँ, हर चीज करके देख ली, बहुत सारे शॉर्टकट्स भी यूज करने की कोशिश की, लेकिन सब दवाइयाँ आती हैं या कोई हर्बल वो टोटके होते हैं या चीजें होती हैं वो भी। एक फिर कैसे कम किया? फिर इस तरह किया कि एक किसी ने जो है बहुत कड़वे किस्म के जो है ना जुमले जब आपको लगते वो कौन से कड़वे जुमले हैं वो ऐसे थे जैसे इतना बड़ा जादू कर दिया वो इस तरह थे कि जैसे मुझे कहा कि तुम तो अपने बच्चों के हिस्से का खाना खा सकती हो। ये आप है? जी मैं हूँ। मतलब ये पहले आप और ये अब आप? जी बिल्कुल। वाह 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 क्या बात है जी, जबरदस्त। उन्होंने कहा कि तुम तो अपने बच्चों के हिस्से लगता है पूरे घर का खाना तुम ही अपने हस्बैंड के हिस्से का भी खा जाती हो, बच्चों के हिस्से का भी खा जाती हो। फिर जो टर्निंग पॉइंट था मेरा वो ये था कि जब किसी ने मुझे बहुत बुरे तरीके से बैश किया और ह्यूमिलेट किया, वो इस तरह के यू जस्ट लुक लाइक एन अगली फैट काउ और पता नहीं तुम्हारा हस्बैंड तुम्हें कैसे बर्दाश्त करता होगा। था कौन या थी कौन? ये थी होगी, ये थी। और इसके जुमलों का इंतखाब बता रहे कि थी, बहुत क्लोज फैमिली रिलेटिव थी। सही, आपके हस्बैंड की गर्लफ्रेंड तो नहीं थी? सॉरी, लेकिन क्योंकि इस तरह के बदनुमा जुमले जो है वो अमूमन औरत इसी वक्त बोलती है जब इस तरह का कोई मामला। जी, लेकिन बस पता नहीं क्या उनको तकलीफ थी, प्रॉब्लम थी, जिसकी वजह से उन्होंने ऐसे जुमले बोले। हालांकि मैं समझती हूँ कि जब ऐसी कोई सिचुएशन होती है उसमें आपको लोगों की इनकरेजमेंट ज्यादा चाहिए होती है कि भाई कुछ करो या तुम क्या। बल्कि इस तरह भी हुआ कि मैं बहुत ज्यादा रनिंग वॉक वगैरह बहुत रेगुलर शुरू से ही, इवन के जब मोटे होते हुए भी ना मेरी कोशिश होती थी कि मैं करूं, समहाउ जहां क्लिक जो चीज नहीं करी थी वो मेरा ईटिंग हैबिट्स थी, जो कि मुझे ये लगता था कि फाका करो सारा दिन और फिर ऑब्वियसली जब आप फाका करेंगे सारा दिन रात में कुछ उल्टा पुल्टा खा लेंगे, उसकी वजह से ही ये सारा प्रॉब्लम हो रहा था। और पीसीओएस का मेन मसला यही होता है कि आपका इंसुलिन प्रोडक्शन जब ज्यादा हो रही होती है तो आप जब शुगर और कार्ब्स लेते हैं तो वो एज अ फैट आपकी बॉडी में स्टोर हो रहे होते हैं, ठीक है। तो उसको राइट टाइम पे खाना बिल्कुल छोड़ना नहीं चाहिए। मैंने अपनी डाइट में जब मैंने इरादा किया था कि मैं स्टार्ट करूंगी तो मैंने यही चीज सोची थी कि मैं हेल्दी वे में करूंगी, किसी से मशवरा किए अपना नहीं, डिजाइन नहीं। आजकल नेट पे इतना कुछ अवेलेबल है, आप थोड़ा सा रिसर्च करके, अगर मुझे यही अफसोस होता कि काश मैंने जब डायग्नोज हुई थी उस वक्त किया होता तो शायद मैं उस वक्त कंट्रोल कर लेती, इतना ज्यादा भरता ही ना। तो ये तो बस वो जब जुमले ऐसे सुने कुछ है तो उस वक्त जोश आया कि नहीं यार अब तो इसको एज अ चैलेंज लेना है और करके दिखाना है, ठीक है। तो वो चीज की और उसमें बस आपने ईटिंग राइट एट द राइट टाइम, ठीक है। अच्छा हम थोड़ा सा ना जो आप ईटिंग डाइट की बात करें, कुछ डाइट आप इतनी शेयर भी करने वाली हैं। हाँ जी, तो आइए ना, बहुत सारी मेरी ऐसी देखने वाली खवातीन जिनको लगता है कि यार ये कैसे, ये जरूर इसे कुछ और किया होगा, हमें नहीं बता रही है सही। और आप, अब मैं आपको देख रही हूँ, जब बंदा इतना वजन लूज करता है तो वो ढलक भी जाता है, उसका उसके ऊपर इफेक्ट नजर आता है, तो कुछ भी नहीं है ऐसा, तो इसमें क्या कमाल है? इसमें ये कि आप अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखें, पानी बहुत ज्यादा पीना है, और इसके साथ ये कि मैंने फ्रेश वेजिटेबल्स, रॉ इवन के वेजिटेबल्स और फ्रूट्स की जो जूसेस हैं वो मैंने लिए हैं, मतलब वाटर बेस्ड स्मूदीज जिसे कहते हैं विद फाइबर, ठीक है, वो मैंने यूज किए हैं ताकि वो जो एक होता है ना कि खाली जूस लें और सब्जियों का वो जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वो जाया हो जाती है, वो वाली चीज कुछ भी ऐसी नहीं की, फाइबर के साथ ही चीजें ली हैं। और कुछ अपनी डाइट को थोड़ा सा अपने लिए इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, और ये कि मुश्किल ना लगे कि हम कहते हैं कि डाइट इज बोरिंग और ये वो, औरतें बहुत ज्यादा होता है कि रोटी चावल छोड़ देंगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा, ये खत्म हो जाएगी, खा पी नहीं सकेंगे, वो वाली जो चीज है ना उस कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश। तो कैसे चेंज किया? वो ऐसे किया है कि जैसे लंच में मैं कोई भी मिल्क और योगर्ट के साथ फ्रूट्स के साथ स्मूदी ले लेती हूँ। अच्छा, ऐसे बना के? हाँ जी, उसमें जिस तरह स्ट्रॉबेरी हो गया, मिल्क लिया आपने, योगर्ट लिया और हनी एज अ स्वीटनिंग एजेंट, ठीक, उसको मिक्स करें और वो आप ले, साथ आप एक बॉयल्ड एग भी ले सकते हैं, ठीक है। कोई मैं ये भी कहते हैं कि जो बॉयल्ड एग योक मत खाएं, अगर आपको कोई मेडिकल इश्यूज है फिर वो एक और चीज है, लेकिन एग योक खाएं जरूर क्योंकि उसमें गुड कोलेस्ट्रॉल होता है, ठीक है। तो उसके साथ ये कि आप दो अंडे भी ले लें या एक अंडा ले लें स्मूदी के साथ। और फिर उसके बाद मेरा जो दोपहर का है, अब हमारे में ये कॉन्सेप्ट है कि जी आलू नहीं खा सकते आप,
कुछ लोग डाइट को बिल्कुल ऐसा समझते कि आलू नहीं खाना आपने। ये क्या है? ये पोटैटो और एग वॉफल है, इसके साथ मैंने थोड़ा सा काले चनों का जो है ना वो सालसा सा बना के और वो ऊपर रख के, और ये मैं मील इस तरीके आप से। तो ये नहीं, कुकिंग एक्सपर्ट भी होगी होंगी इससे, बस इसी तरीके से कुछ थोड़ा ये शौक था। ये बनाया, ये बनता कैसे? ये वॉफल मेकर में बनता है, लेकिन अगर किसी के पास वॉफल मेकर नहीं है वो सैंडविच मेकर में भी बना सकते हैं, ठीक है? और अगर सैंडविच मेकर का भी इशू है या कुछ है तो आप सिंपल नॉन स्टिक पैन के अंदर आप यही जो मिक्सचर है आलू और अंडे को मिक्स करके उसमें नमक और काली मिर्च डाल के बस उसको आप थोड़ा सा शेप देके और उसको आप नॉन स्टिक पे बिल्कुल 1 टीस्पून मैं कोकोनट ऑयल यूज करती हूँ, ठीक है? थ्रू मतलब 2 ईयर्स हो गए आप कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल जो है उसके साथ आप इसको कुक कर लें और उसके ऊपर आपने वो जो ग्रेवी भी बनानी है या कोई चीज भी रखनी है आप इसके साथ कोई मीट का पीस भी ले सकते हैं, इस तरह अगर आपने खाना है दोपहर में आप लंच में अपना ये कर सकते हैं। अब यही बात है कि आलू मैं खा रही हूँ, जरूर खा रही हूँ, लेकिन या सुबह नाश्ते में या दोपहर को लंच में, रात में मैं नहीं खाऊंगी क्योंकि इसमें कार्ब्स होते हैं। रात को जो आप कार्ब्स लेते हैं वो एज अ फैट आपकी बॉडी में स्टोर होता है, ठीक है? सो ये दोपहर का लंच हो गया। हाँ जी, ठीक है। और उसके बाद रात में कोशिश ये होगी कि थोड़ा सा प्रोटीन लूं और इसमें जैसे ये फॉइल में मैंने बेक की हुई है वेजिटेबल और चिकन, ठीक है? तो थोड़ा सा हम इसे और खोलेंगे, यानी आपने एक चिकन के पीसेस डाले हुए हैं और वेजिटेबल्स भी हैं, जैसे बैंगन है और लौकी है, लौकी के बड़े फायदे होते हैं। इस तरीके से आप ये ले लें, कैबेज वगैरह, वैसे आप सैलेड्स के साथ सैलेड जरा ज्यादा ले लें फाइबर के तौर पे आप वो लें, और ये बस इसको सिर्फ 1 टीस्पून ऑयल में, सिर्फ वो थोड़ी सी फ्यू ड्रॉप्स ऑफ ऑयल में इसको थोड़ा सा आपने मैरिनेट करके और सॉल्ट और पेपर और विनेगर के साथ करके और बस आप चिकन वगैरह मिक्स कर। कभी जीने को दिल किया कि यार बहुत होगी है बस अब कुछ खाना है? कभी क्रेविंग होती है ना इंसान को, कहता है यार बहुत हो गई है डाइट, अब क्या करें, दुनिया में आखिर जीने के लिए आए हैं। जब मैंने डिसाइड किया था ना कि डाइट करनी है तो मैंने यही डिसाइड किया था कि टोटली लाइफ स्टाइल जो चेंज करना है। मैं जाती हूँ बाहर, आउटिंग्स भी पे ही जाती हूँ, लेकिन हेल्दीएस्ट ऑप्शन चूज करती हूँ, ठीक है? वो टोटली 100% हेल्दी ऑप्शन नहीं होता, लेकिन एटलीस्ट 60-70% आप उसमें हेल्दी रह सकते हैं। आप किसी रेस्टोरेंट में गई है, सारे मेन्यू में से आप क्या चूज करेंगे? स्टेक्स, अच्छा, चिकन स्टेक्स हो गए, मोस्टली यही होता है कि चिकन स्टेक या बारबेक्यू, चिकन कबाब, इस तरह की चीजें वो करके साथ सैलेड वगैरह ज्यादा सी ऑर्डर करके वो आप गुजारा करते हैं। फैमिली बेशक कोक पी रही है कुछ है, आपका जो सेल्फ कंट्रोल है ना वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है? जब आप घर से ही सोच के जाएंगे ना कि मैंने ये चीज नहीं खानी तो आपका मेरा नहीं खाने के दिल करेगा और फिर वो जो ड्राइव होती है कि आप में कि जी मुझे अच्छे कपड़े पहनने हैं, मुझे वापस XXL से स्मॉल साइज से XXL में वापस नहीं जाना, वो जो एक सोच आती है दोबारा से, तो फिर आपका दिल नहीं करता कि आपको चीजें सीखें। बिल्कुल सही। सो हम कंटिन्यू करेंगे, ये एक मिरेकल हमारे सामने इस वक्त जिन्होंने के 1 साल के अरसे में 30 kg वजन जो है वो कम किया, आपके सामने खड़ी है और अपना सीक्रेट जब आपके साथ शेयर कर रही है। पहले ब्रेक ले रहे हैं, फिर कुछ और बातें। खुशामदी जनाब, आज हम मिल रहे हैं आसमा मोइन से जिन्होंने 1 साल में 30 kg वजन कम किया है, 100 kg से अब कितने पे आई है? 68। आसमा कमाल नहीं हो गई? जबरदस्त। अच्छा आप तो बहुत सारे लोगों के लिए हो इंस्पिरेशन, आपकी भी कोई इंस्पिरेशन थी? जी मुझे जब मैं इस फेज में थी ना, बिल्कुल डिप्रेसिंग फेज में, तो उस वक्त मेरी एक फ्रेंड थी आयशा तारिक, उसको मैंने देखा कि वो फेसबुक पे अपनी कोई डाइट या चीज़ें ना खाने पीने का रूटीन शेयर कर रही है, तो मैंने उससे पूछा कि यार आई नीड हेल्प, और उन्होंने मेरी बड़ी मदद की इस चीज़ में। तो वो इंस्पिरेशन? जी वो मेरी इंस्पिरेशन है। अच्छा। और दूसरी मेरी इंस्पिरेशन है मुमल आसिफ, वो एक ग्रुप रन कर रही है 54,000 विमेन का, ठीक है? बहुत अच्छा ग्रुप है और उससे बहुत आपको मोटिवेशन भी मिलती है और आपको ऐसे नहीं, वो एक ग्रुप इस तरह का है कि लेडीज का ग्रुप है, क्लोज ग्रुप है, तो उसमें ये होता है कि हम सब अपनी रूटीन, डेली रूटीन शेयर कर रहे होते हैं, ठीक है? दुखड़े भी रो लेते होंगे। हाँ दुखड़े भी रोते हैं, और उसमें आपको ये चीज फील होती है कि आप अकेले नहीं हो, आपके साथ सारे हैं
और आप बड़े मजे से करते हो. उसमें फिर ये था कि जब मैंने तकरीबन कोई 25 kg तक लूज कर लिया था तो मैंने वो ग्रुप ज्वाइन किया था. ठीक है. और मेरा एम उस वक्त ये था कि जिस तरह मैं इनोवेशन करके थोड़ा सा डाइट को के बोरिंग ना हो, लोगों को ये ना लगे कि ये अजीब सी डाइट है और अंडे खाने और बस ये चीज खानी और सब कुछ खत्म, इस चीज पे बस आके रुक जाएगी, जिंदगी रुक जाती है, वो फील होने लग जाता है, तो वो वाली चीज ना हो, उनको थोड़ा सा मोटिवेट करूं कि आप खुद से इनोवेशन करके थोड़ी सी चीजों को अच्छा बना के पेश कर सकते हैं और खुद खाओ मजे से. ठीक है. बल्कि मेरे जो अपने बच्चे हैं फैमिली में वो मेरी डाइट से ज्यादा मजे ले गए. अच्छा. और मैं मुझे एक्स्ट्रा ही बनाना पड़ता है क्योंकि आधा वो खाते हैं और फिर आधा मैं खाती हूं. वेरी गुड. तो शुरू से ही स्मार्ट रही. अच्छा, लेकिन जो मुसरत आप अभी ब्रेक में बात करनी थी और बड़ी रेलिवेंट बात थी कि नाखून खराब हो जाते हैं, स्किन खराब हो जाती है, बाल खराब हो जाते हैं. मैंने इसे कहा था पूरा लग जाता है. बिल्कुल. उसके लिए कि एक तो आप मल्टीविटामिन 30+ हो तो वो अपनी आप शामिल करें अपनी. जितने पैसे आप अपने कपड़ों पे लगाते हैं उतने ही आप अपने मल्टीवाइटमिन नहीं वो भी है. और दूसरे और डॉक्टर्स के साथ प्रॉपर कंसल्ट करके पैसे मत लें अपनी मर्जी से, किसी से पूछा और किसी के मशवरे से इस्तेमाल कर लें. क्योंकि जिस तरह मुझे हार्मोनल प्रॉब्लम है तो उसके लिए मैंने हार्मोन का जो प्रॉब्लम थोड़ा सा बेहतर हो या चीज उसके लिए अलहदा से ही मर्जी. आप हो और फिर आप हो. जी मैं हूँ. क्या बात है. मियाँ तो आपके बहुत खुश हो. वो कहते हैं मैं पहले भी खुश था अब भी खुश हूँ. वो पहले भी खुश थे अब भी खुश. चले अच्छा. अल्लाह ऐसा मियाँ सबको दे जो हर हाल में खुश रहती. ठीक है, गुड. अच्छा, आप बता रही थी मल्टीविटामिन. हाँ. और दूसरा ये कि अल्लाह ताला ने नेचुरल चीजें जो है ना वो बनाई हैं किसी मकसद के लिए बनाई हैं. जैसे सब्जियां हैं और रॉ जो वेजिटेबल्स हैं उनके बहुत सारे फायदे हैं. ठीक है. थोड़ा आप उसको बेशक दवाई समझ के खा लें अगर टेस्ट डिवेलप नहीं कर सकते, लेकिन उसके साथ अगर आप अच्छे कोई कॉम्बिनेशन करके खा लो. जैसे मैं रॉ स्पिनच को एप्पल स्ट्रॉबेरीज क्यूकम्बर और लेमन जूस के साथ. यानी गोभी को आप सेब. हाँ. नींबू का रस. नहीं, स्पिनच को. अच्छा, पालक को. ठीक है. सिर्फ हैंडफुल ऑफ आप स्पिनच लो और उसमें एक एप्पल आपने पील करके डाला, स्ट्रॉबेरीज डाली, पानी, क्यूकम्बर और लेमन जूस डालें. ठीक. और शहद अगर डालना चाहें तो डालें, वरना एप्पल के साथ उसका अच्छा टेस्ट हो जाता है. क्या बात है. तो अगर आप वो जूस अगर आप लगातार एक हफ्ता पिए, स्किन का ग्लो, बाल, नाखून, चीजें, डिटॉक्सिफायर है, क्लिंजर है, बहुत अच्छा है. जबरदस्त. सॉरी मैं आपकी बात कर रही हूँ, बट जो इम्पोर्टेंट चीज है वो ये है, रीड, एजुकेट योर सेल्फ एंड देन डू इट एंड देन हैव दैट मोटिवेशन एंड ड्राइव. ये बता रही हैं, एक्सरसाइज करती हैं इतनी ज्यादा, सो ये सब चीजें करनी जरूरी. थैंक यू सो मच आसमा, आपने तो आज हमें दोबारा से ना रीमोटिवेट कर दिया. घर बैठे बहुत सारे लोग अगर आसमा कर सकती हैं 30 kg वजन कम एक साल में तो सब कर सकते हैं. फिर पीसीओ उन्हें भी है और अभी तक है, लेकिन उसके बावजूद लुक एट हर, माशाल्लाह शी इज एब्सोल्युटली गॉर्जियस. अच्छा जी, आपका बहुत शुक्रिया मुसरत आपा. थैंक यू सो मच. आपने आज हमें खूबसूरत बनाने के तरीके बताए, आपने आज हमें वो ड्राइव दे दी है कि हमने खूबसूरत बनना है, अच्छे दिखना है. थैंक यू वेरी मच. सो इजाजत दूंगी मैं आपसे, दुआ यही आपकी हर सुख खुशगवार हो और हर खुशगवार सुख का अंजाम बखैर. मुलाकात इंशाल्लाह कल. अल्लाह हाफिज़.